अभी मैं चिड़िया के पूरी फौज से मिलाने वाला हूँ। इतने सारे जंगल में बहुत सारी चिड़िया जंगल के अंदर में छुपी रहती। पहले आप तो ये देखो, एक तो ये रहा स्क्वायरल। ये चिड़िया को देख के इतना एक्टिव है, आपको दिखाता हूँ। पहले ये देखिए चिड़िया बहुत सारी, ये रही पूरी फौज है भाई साहब, सामने से उड़ के जा रही, ये देख सकते हो। और ये रहा स्क्वायरल जो कि जुगाड़ में है कि कुछ खाने पीने को मिल जाए। और ये सब